धरम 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 धरम। आवाज क्या जाती है? टटक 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 टटक। शॉर्ट रेंज की गन नहीं मिल रही। अरे यार शॉर्ट रेंज की गन नहीं मिल रही। नहीं गिरा वो ताकतवर है, ताकतवर है वो। आगे झूठ बोलते हो, झूठ बोल रहा है यार। भाई आप भी चले जाइए इसके ऊपर, नेट के ऊपर आप दौड़े जाओगे। भाई एक घर को आप पूरे कब्जे में लगा लीजिए, एक घर को पूरे इसी ग्लू वॉल से। आप जब जा सकते हैं तब कोई समझता नहीं कुछ। नेक्स्ट है क्या? गाइस ये कस्टम मैच है।
हमें बंदे नहीं मिल रहे हैं। इतने बड़े सर्कल में खाली 2 लोग। कोई तो आ जाओ। शायद ड्रॉप के पास बंदे हों।